بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، بولو آرٹ گیلری میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. میرا نام خالد خیری ہے، اور جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ملک میں یہ اینڈ آرٹ ورک جو ہے یہ ناپید ہوتا جا رہا ہے، تو میری کوشش ہوگی کہ میں دوبارہ سے اس کو لوگوں میں یہ شوق پیدا کروں اور دوبارہ سے اس کو میں اجاگر کروں. تو آرٹ گیلری بنائی ہے، تو انشاءاللہ آرٹ میں کافی چیزیں ہیں اور میں سٹیپ بائی سٹیپ سب کو میں سکھانا چاہتا ہوں. شائقین آپ دیکھیں اور انشاءاللہ آپ کو اس کا بہت فائدہ ہوگا. جی، اس میں خطاطی بھی، خوش خطی بھی آتی ہے، اس میں لینڈسکیپ بھی آتا ہے، اس میں پنسل سکیچ آتا ہے، پیسٹل، واٹر کلر، آئل پینٹنگ ساری آتی ہے. سٹیپ بائی سٹیپ میں جب شروع کروں گا، یہ آج ہی پہلا دن ہے، اور انشاءاللہ آپ اس سے بہت معزوز ہوں گے اور آپ کو فائدہ ہوگا اس کا. ناظرین، بولو آرٹ گیلری میں ہمارا یہ شروع کرنے سکھانے کا پہلا دن ہے، اور میں آپ کو یہ اس کام کی شروعات بتاتا ہوں کہ کیسے شروع ہوتا ہے. سٹیپ بائی سٹیپ آگے چلیں گے، اور یہ اس کی سٹارٹنگ یہ ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں. تو سکیچز کیسے، سب سے پہلے کیا کرنا ہے، اس کے بعد کیا کرنا ہے، سٹیپ بائی سٹیپ آپ کرتے چلے جائیں گے. اور انشاءاللہ دیکھیں میں لائنیں لگاتا ہوں، جیسے اس طرح یہ ہینڈ گرپ، یہ آپ کے بازو کا یہ وزن برابر رکھنا، لیول رکھنا یہ ضروری ہوتا ہے، اس لیے یہ سرکلز، اوولز اور لائنیں لگائی جاتی ہیں. تو میں یہ لائنیں لگانے لگا ہوں، ایسے لائنیں لگانی ہیں، پھر میں سرکل اوولز وغیرہ بناؤں گا. یہ اس کے بعد جو بھی ہیومن پارٹس ہوتے ہیں وہ کرتے جائیں گے اور شیڈنگ ہوتی جائے گی. بیسک جو ہے یہ چیز ہے. یہ پکسل ایسے پکڑنی ہے، اس طرح ایسے لگانی ہے، یہ ایسے لائن لگانی ہے. یہ لائن اوپر نیچے جائے کوئی مسئلہ نہیں، یہ نہیں کہ ہمارے پاس کوئی چپٹی یا کوئی سکیل نہیں ہے. کیا ہے، ہم نے یہ جو جگہ ہے نا، یہ ان کو اپنی جگہ پہ لانا ہے. ایسے یہ دیکھیں، ایسے ایسے لانا ہے، ایسے، زیادہ سپیڈ نہ ہو، آرام سے. شیڈنگ وغیرہ سب ہی اسی سے ہوتی ہے. یہ بازو آپ کا ٹھیک رہے. اس کے بعد یہ لائن لگانی ہے، ایسے لائن لگانی ہے، اس کے ساتھ ایسے. لائن کے اوپر لائن بھی چڑھ جائے تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ ایسے آرام سے، یہ اتنی سپیڈ میں، اتنی میں، زیادہ سپیڈ سے نہیں. یہ دیکھیں، یہ ایسے لائنیں سیدھی ہوتی چلی جاتی ہیں. پھر یہاں سے ایسے لائن لگانی ہے، اس طرح، یہ یہاں سے ایسے لگانی ہے، اور اوپر سے نیچے لگانی ہے، اور یہ لگانی ہے. اس کے بعد ہم نے یہ اوولز بنانے ہیں. یہ اس کا کیا فائدہ ہے، یہ دیکھیں میں بنا رہا ہوں. اس کے لیے آپ یہ کپ وغیرہ بنا سکتے ہو، یہ اس کے نیچے یہ بھی بنا سکتے ہیں. اس کا یہ اوول لگایا، یہ اس کے نیچے آپ جگ بنا سکتے ہو، گلاس بنا سکتے ہو، پیالی بنا سکتے ہو، نیچے اس کے پلیٹ بنا سکتے ہو. یہ دیکھیں، یہ لائن لگائی، آپ یہاں سے سرکل ایسے لگاؤ گے، یہ والا، یہ تو آپ پائپ بنا سکتے ہو، سگریٹ بنا سکتے ہو، اور چیزیں سارا یہ اوول سرکل اور لائنوں میں. اس کی جو یہ چیزیں ہیں جس طرح کتابت کی ہوتی ہیں، اللہ بیتے، اس کا بھی اسی طرح، اے بی سی انگلش کی ہوتی ہے، اس کا بھی یہ کریں گے آپ، انشاءاللہ آپ دن بدن آگے بڑھتے اور کرتے چلے جائیں گے. یہ ابھی دیکھیں میں یہ لائن لگا رہا ہوں اور یہ لائن لگا رہا ہوں، پرسپیکٹیو ہے. کیا فائدہ ہے، یہ میں نے یہ لگائی، یہاں ایسے کیا، یہ لگائی، یہاں ایسے کیا، یہ تو یہاں سے ایسے، یہ سارے، یہ جو ہے یہ سارا سرکل ہی، سارا اوول ہے. یہ دیکھیں، یہ آپ کو سائیکل نظر آ رہی ہے، آ رہی ہے کیوں، یہ جو اوولس ہیں، یہ جب دور چیز ہوتی ہے تو تنگ ہو جاتی، جس طرح یہ پیالی ہے، ایک میں بنا رہا ہوں، یہ پیالی ہے، میں سامنے سے دیکھ رہا ہوں، اس کی یہ نیچے والی چیز نظر آ رہی ہے، جب میں اس کو تھوڑا سائڈ سے دیکھوں گا تو مجھے ایسے نظر آئے گی، پھر مجھے یہاں سے پوری پیالی نظر آئے گی، ایسے، یہ
ये कप चाय वाला इस तरह। तो इसका क्या फ़ायदा है, ये देखें, ये मैंने लगाया, ये लगाया, ये देखें अब, ये इसका मेन, इसका सर्कल लगाया, ये इसकी फोल्डिंग है, ये आई स्केच है, इसकी सिर्फ अब शेडिंग की ज़रूरत है। ये आराम से आपने लगाना है, आराम से ऐसे, आराम से, स्पीड से नहीं लगाना, ये ओवल्स ऐसे आराम से लगाने हैं, ऐसे खड़े भी लगाने हैं, इस तरह भी लगाने हैं, गोल दायरे ये लगाने हैं इंशाल्लाह। ये देखें इस तरह आज चलना चाहिए। जब बंदा शुरू में चलाता है तो लाइन ठीक नहीं आती, करते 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 ऐसे अपनी जगह पे आनी शुरू हो जाती है। ऐसे मैं शुरू करता हूँ, थोड़ी देर नहीं ठीक होती, जब मेरे 5 मिनट गुजरते हैं तो मेरे दायरे वगैरह सारे ऐसे सीधे होने शुरू हो जाते हैं। ये सारी इसकी ये एक्सरसाइज आपने करनी है, ये वाली, ऐसे भी करना है, ऐसे भी करना है। वो इसके बाद जो लाइनें मैं लगवाता हूँ, ये देखें, मैंने ऐसे लाइन लगाई, मैंने ये लाइन लगाई, मैंने ये लाइन लगाई, ये लगाई, एक ये लाइन खींची, ये देखें आपका ये झोंपड़ी टाइप जो होता है ये आपने बना लिया। इसके ऊपर ये छत होती है जो लाइनों वाली, ये देखें, ये कोई भी आप सीनरी बना के उसके किनारे पे जिस जगह आप चाहें, तो ये सारा ये लाइनें हैं, ये ऐसे, ये अगर ना करेंगे तो ये सीधी नहीं होगी, ठीक नहीं बनेगी, अच्छी नहीं लगेगी। ये ऊपर से नीचे ऐसे ऐसे, ये इससे आपकी इंग्लिश भी ठीक होगी। जिस तरह ये दोनों लाइनें मैं लगाता हूँ, ये मैं ऐसे चलाता हूँ, ऐसे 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 ऐसे, ये इस तरह, इसमें आपका एक्स भी ठीक होगा, एम भी ठीक होगा, ये आराम से, ये देखें आराम आराम से, ये आराम से लाइन लगानी है। इसमें शेडिंग भी आती है, शेडिंग किस तरह, अभी देखें, मैं ये मैं लाइनें लगा रहा हूँ, ये लगा रहा हूँ, ये लगा रहा हूँ, ये लगा रहा हूँ, अभी मैं ये लगा रहा हूँ, ये अभी मैं ये लगा रहा हूँ। आप देखें जहाँ जैसे जैसे पेंसिल जा रही है चीज़ें, जैसे कोई लकड़ियाँ हैं, कोई चीज़ है, इस तरह ये होती चली जाती है, ये शेडिंग होती है। ये एक तरफ लाइट होता है, एक तरफ डार्क होता है, जिस तरह ये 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 मैंने यहाँ से ऐसे किया, ये यहाँ से मैं थोड़ा किया, ये यहाँ से ऐसे मैंने किया, ये नीचे लाया, ये हाँ। अब इसका एक तरफ लाइट होगी, एक तरफ डार्क होगी, ये लाइट है, ये लाइट है, हम यहाँ से डार्क करेंगे ऐसे, ये उंगली से ऐसे रब कर लो, ये करेंगे इसी तरह, ये जो फेस होता है इसी तरह ये भी होता है, एक तरफ से लाइट होता है, एक तरफ से डार्क होता है। आप कोई मकान बनाओ, कोई सीनरी बनाओ, कोई चीज़ बनाओ, बंदे का फेस बनाओ, तो लाइट एक तरफ से होगी तो दूसरी तरफ से डार्क होगा, कोई जगह गहरी होती कोई, ये बाद में, पहले आपने ये स्केच करना है, ये ओवल्स लगाने, सर्कल्स लगाने, फिर उसके बाद हमने इस तरह ये फेस का स्केच करना है, ये चीज़ है। तो नाज़रीन, मैंने आपको बताया कि इसके लिए ओवल, सर्कल्स और लाइनें चाहिए, तो इसका क्या फ़ायदा है, मैं अभी एक आई बनाने लगा हूँ, आँख बनाने लगा हूँ, कैसे उसकी लाइनें लगती हैं और किस तरह लाइट एंड डार्क होता है, आप अपनी आँखों से देख लें। मैं ये शुरू करता हूँ, ऐसे आहिस्ता आहिस्ता, आपने अपनी पेंसिल ज़्यादा दबानी नहीं, क्योंकि अगर पेंसिल आपने ज़्यादा डार्क लाइन लगा दी तो आप उसको साफ नहीं कर सकेंगे, इसलिए पहले बिल्कुल हल्की सी आपने हल्की हल्की लाइनें लगानी है, उसका स्केच करना है। जब स्केच हो जाएगा, देखें कि आप ठीक है, तो बाद में उसको आपने उधर डार्क कर देना है, जहाँ डार्क हो, जहाँ लाइट हो, लाइट जहाँ डार्क हो, डार्क। ये मैं आपके सामने बना रहा हूँ, ये देखें, मैं इसको बिल्कुल भी शुरू से डार्क नहीं कर रहा, मैं इसका स्केच कर रहा हूँ, ये देखें, ये कॉर्निया है, ये इसके अंदर ये ब्लैक होता है, एक यहाँ से इसको आई लेंस कहते हैं, ये देखें बिल्कुल गोल है ये, फिर ये पेंसिल है 2B की पेंसिल इस्तेमाल करनी है, ये ज़्यादा आप इसको दबाएंगे तो ये डार्क होगी, हल्का करेंगे तो हल्की होगी, फिर इसको एक स्टिक मिलती है इसको ब्लेंडिंग करने के लिए, तो उसके साथ आप करेंगे तो बेहतरीन उलझली उलझली, एकदम इसको काला नहीं करना, स्याह नहीं करना, ये
ऐसे ये मैं आपको बताऊंगा, ये भी मैंने कर दिया एक तरफ से, ये जो करनी है इसमें पानी होता है, यहाँ से जब लाइट लगती है उल्टी साइड से, अपोजिट साइड से इसकी लाइट बाहर निकलती है, क्योंकि ये इसमें होता है पानी, जब ये ख़त्म हो जाए तो बंदे की नज़र ख़त्म। ये देखें, फिर मेरे पास एक इसको मिक्स करने वाली स्टिक है पेपर की बनी हुई, तो मैं आपको उसके साथ, ये देखें मैं आईब्रो बना रहा हूँ, ये ज़्यादा दबाना नहीं है, ये पहले उसका ग्रे से रखना है उसको इस तरह, ये ऐसे, ये देखें, ये दो लाइनें होती हैं, ये दो लाइनें होती हैं ऐसे, यहाँ से शेडिंग आती है नीचे। अभी मैं इसको, ये देखें मेरे पास ये स्टिक है, ये पेपर की बनी होती है, इसी के लिए मिक्सिंग के लिए होती है, ये देखें, फर्स्ट शुरू में ये बनाते हुए इसको ज़्यादा डार्क नहीं करना, ब्लैक नहीं करना, क्योंकि फिर आप उसको कवर नहीं कर सकेंगे, अगर मिस्टेक होगी ड्राइंग आउट होगी तो, अगर मैंने हल्की लाइन लगाई हुई है तो मैं इसको रेज़र से ठीक कर लूँगा, मगर अगर एकदम उसको डार्क कर दिया, स्याह कर दिया, तो फिर ये ठीक नहीं होती। ये देखें, एक होता है ये, इसको कहते हैं चारकोल, ये इस काम में बहुत ही फ़ायदेमंद है, इतनी डार्क और कोई चीज़ नहीं होती, जो बाल है जो स्याह चीज़ें, जैसे मैं अभी कर रहा हूँ, इसके साथ मैंने लगाया, ये हाथ में पकड़ा, क्यों मेरे हाथ में ख़राब हो, किसी टिश्यू पेपर वगैरह में पकड़ लें, तो ऐसे इसको ये स्ट्रोक के साथ ये ऐसे ऐसे ऊपर जाने चाहिए बाल, ये इस तरह ऐसे ऐसे, ये यहाँ से डार्क होता है, ये आईब्रो आस्ता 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 हल्का होता जाता है। अभी देखें, ये मैंने डार्क किया, ये फुल डार्क होता है, ये देखें मैं इसको डार्क कर रहा हूँ, ये लाइट चूंकि ऊपर से आ रही है ऐसे, तो मैं इसकी लाइट उधर से निकाल रहा हूँ अपोजिट साइड से, ये अभी आपको पता चलेगा कि इसमें पानी है, क्योंकि ये नूर होता है, ये गिर ना जाए किधर, अब ठीक है। ये देखें, ज़रूरी नहीं है कि ऐसे ही चला के जाएं, आप जैसे ऐसी समझते हैं अपने हाथ को इस तरह रखें, ये देखें, ये इस तरह, ये यहाँ से थोड़ा डार्क होगा, ये फोल्डिंग है आँख की, यहाँ से भी डार्क होगी, ऊपर से नहीं होगी ऐसे, ये इसका शेडो है, ये यहाँ से ये दो टुकड़े होते हैं, लाइट्स दो यहाँ पे आती हैं, ये मैं आपको ऐसे करके बताता हूँ, ये देखें, ये शेडिंग है इसकी, ये शेडिंग है, नाजरी देखें, आहिस्ता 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 ये आँख बाहर आ रही है और बेहतरीन बन रही है, ये ऐसे, इसी के साथ आप शेडिंग भी कर सकते हैं, मेरे पास और एक है, मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे, ये वाला, ये देखें, ये इसको ऐसे करके, ये थोड़ा इसको लिटा के, थोड़ा सा इसको सीधा करके, तो ये देखें मैं ये सारी लाइनें वगैरह ख़त्म कर दी, ये तो फिर आपकी आँख ये रफ़ लाइनें वगैरह नहीं होगी। ये देखें, अभी फिर मैं इसको साइड से ये लगा के ये करता हूँ, आप देखें कि आँख ऐसे, ये मैंने लगाया, ये ऊपर जाते हैं बाल, ये हल्का सा इसकी किनारी जो है ये ऐसे, ये देखें। अब क्या है, अब मैं ये लेके लगाता हूँ यहाँ से चारकोल, और मैं इसके ये बाल बनाता हूँ, ऐसे जाते तीन तीन चार चार मिलके, एक एक नहीं होता ऐसे, ये देखें कितने अच्छे लग रहे हैं, ये नाज़रीन देखें इस तरह, ये पहले इस तरह लगाने, उसके बाद आप पिंसल लेके इनको दो दो तीन तीन बाल ऐसे बारीक से यहाँ से निकाल सकते हैं, ये देखें, ये यहाँ से डार्क होगा, यहाँ से डार्क होगा ऐसे, ये अभी नीचे वाली में आँख के बाल निकालता हूँ, ये देखें ऐसे, ये बेतरतीबे से होते, सीधे नहीं होते ऐसे, कोई इधर तीन तीन चार चार मिलके एक होते हैं, ये
ये नाज़रीन ये मैंने बनाई है आँख, और इसको मैं यहाँ शेड करता हूँ ऐसे, फिर यहाँ से नाक शुरू हो जाता है। ये अभी मैं लेके रेज़र लेके यहाँ से मैं इसकी ये सफाई करता हूँ, ये लाइट में ठीक करता हूँ ऐसे। ये नज़रीन ऐसे होती है। ये पिंसल अभी लूँगा 2B की, क्योंकि इसके ये इस तरह ये बाल, ये देखें ये ऐसे तीन चार जब होते हैं तो मोटे नज़र आते हैं, ऐसे नहीं नज़र आएंगे। ये ठीक, ये ऐसे ऐसे, ये किनारा इसका हल्का सा रब करना है। ये जब तक ये लाइट दूसरी तरफ से ना निकले तो आंख जिंदा नज़र नहीं आती, इसमें लाइफ नज़र नहीं आती। ये अभी मैं थोड़ा सा ऊपर के ये करता हूँ ये, और ये 2B की पेंसिल से मैं इसके ये बाल थोड़े थोड़े क्लियर करता हूँ। ये ऐसे ऐसे, ये ऐसे जाएंगे। ये देखें ये इस तरह, ये खूबसूरत लगते हैं ऐसे। ये अभी मैं रेज़र लेके बारी, रेज़र इस तरह होता है, ये देखें, ये मेरे पास रेज़र, इसको किसी जगह ऐसे करके क्लियर कर लेना, क्योंकि आँख का बड़ा सीरियस मसला होता है। ये लाइट ना अगर गंदी हो, ये रेज़र गंदा हो तो ख़राब हो जाती है। ये देखें, ये इसकी आँख की सफाई के लिए ये इस तरह ऐसे। ये तो नाज़रीन इस तरह ये बनती है। आप ट्राई करें, आप रोज़ करें, मगर शर्त यह है कि आप ओवल्स और सर्कल्स जो हैं वो बाकायदगी से लगाएं। मेरे ख्याल में ये मेरे पास ये जो कोर्स है ये 4 महीने का है, और मैं कहता हूँ कि 20 दिन में बच्चा आँख बना लेता है, 20 दिन में नाक बना लेता है, 20 दिन में होंठ बना लेता है, 10 दिन में कान, और बाकी उसके पास 40 दिन बचते हैं। 40 दिन में मेरे ख्याल में पूरा उसको फेस बना लेना चाहिए। ये मेरा तरीकाकार है और बहुत आसान है। ये जैसे मैंने बताया, ये देखे 5 मिनट में मैंने आँख बना दी। ये तो इसी तरह आप यही चीज़ें हैं, सारी इंसान की बॉडी गोल होती है। ग्रीन इसके मटेरियल के बारे में आपको बताता हूँ, बहुत सस्ता सा है, कोई इतना ख़र्चा नहीं होता। ये 2B की पेंसिल होती है बेसिक, इससे आप लाइनिंग करें। आपने जो ये जो सर्कल्स और ओवल्स लगाए तो ये सारा कुछ इसी में मौजूद है जो मैंने आपको बताया। तो ये इसके साथ ड्राइंग करनी है, केयरफुल होकर ड्राइंग करनी है। उसके बाद ये चारकोल मिलता है स्टेशनर्स की दुकान से, यहाँ से मीरपुर का मुझे पता नहीं, रावलपिंडी लाहौर हर जगह में, इतना महंगा नहीं होगा। तो ये मेरे ख्याल में आपके पास 6 महीने नहीं ख़त्म हो सकता, अगर 100 रुपये का भी हो तो कोई मसला नहीं। उसके बाद ये एक पेपर का बना हुआ रोल सा मिलता है, इसको ब्लेंडिंग के लिए, मिक्सिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये बड़ा सॉफ्ट सा जैसे रफ पेपर होता है। ये देखें, ये मैं ये देखें ये आप इसको इस्तेमाल काफ़ी देर तक कर सकते हो, हर दफ़ा नहीं लगाना चारकोल के साथ। इसको थोड़ा साफ भी करना कि जहाँ पे हल्का शेड हो हल्का। ये तो 3 चीज़ें हैं बस, बंदे को ये स्केच करना, लाइनें ये लगानी बेसिक है। ये देखें मैंने 5 मिनट में आपको बनाई, कोई ख़र्चा इसका नहीं होता, घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये देखें, और इसके लिए ये जो रेज़र है आप इसको काट के इसकी नोक बना सकते इस तरह। ये देखें, ये मैंने लिया, ये आँखों में, नाक में, होंठों में, ये लाइटिंग बारीक बारीक बालों में, ये चमक देने के लिए ये होती है। इसमें ये देखें, ये रेज़र है, ये मैं इसको तराशता रहता हूँ पेंसिल की तरह और आगे बढ़ता रहता हूँ। ये भी मिलती है, ये चारकोल है ये, ना कि आप देखें इस, ये मैंने खुद शुरू किया, मैं इससे करता हूँ, ज़्यादा लोग नहीं करते। क्या आप अगर बाल बनाते हैं ना, बाल मूछें बनाते हैं, कोई और चीज़ बनाते हैं, तो आप पेंसिल लेके उसको रगड़ते रहते हो ऐसे। मैं आपको बताता हूँ कि ईजीली कैसे आप 5 मिनट में आप सारे बाल बना के उनके लाइटें वगैरह दे सकते हैं। अभी मैं आपको ये बता देता हूँ। तो ये आपके सामने बनाया, इतनी देर नहीं लगी, दूसरी आँख को इतना लगता है, नाक भी मेरे ख्याल में 1.5 घंटे में आप पोर्ट्रेट बना सकते हैं, मगर आपको पहले सर्कल्स ओवल्स की प्रैक्टिस करनी होगी।
इंशाल्लाह। तो मैं आगे भी बढ़ता जाऊंगा, आपको स्टेप बाय स्टेप बताता जाऊंगा, पूरा पोर्ट्रेट बनाऊंगा आपके सामने। ये देखें, मैंने ये टिश्यू पेपर है, ठीक है। इस टिश्यू पेपर का मैंने ऐसे फोल्ड किया, मेरे पीले रंग टिश्यू पेपर उधर होंगे वो। ये देखें क्या है ये, मैं इसको जितना मर्जी डार्क कर लूँ। ये देखें, अभी मैं अगर ये पेंसिल से शुरू करूँ तो मैं कितनी देर में इसे डार्क करूँगा, ये एक सेकंड में हो गया। तो क्या है ये देखें, ये यहाँ से ऐसे, तो ये जैसे भी आप औरत के बाल हो, मर्द के हो, कोई मसला नहीं। तो मैं क्या करता हूँ, मैं इसको इस तरह फिर लगाता हूँ, ये फिर लगाता हूँ, ऐसे ये डार्क होता चला जाता है, ऐसे ऐसे। ये देखें अभी मैं लगा रहा हूँ, जहाँ से डार्क है वहाँ से डार्क, जहाँ से लाइट होगा वहाँ से। ये देखें जैसे जैसे बालों की ये कंघी होती है ऊपर जाते हैं, उसी तरह अपने हाथ चलाना है, ऐसे ऐसे। अगर ऐसे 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 से करेंगे तो फिर नहीं। ये देखें बाल इसके ऐसे जा रहे हैं, आपने ऐसे चलाना है, बाल ऐसे जा रहे हैं, आपने ऐसे चलाना है, ऐसे जा रहे हैं, ऐसे चलाना है। ये देखें थोड़े से ग्रे करना है इसको, क्योंकि बालों के अंदर साया होता है। अभी मैं आपको इसकी चमक निकाल के आपको दिखाऊंगा कि ये देखें अभी अभी ये बाल इसके, ये देखें मैं यहाँ से डार्क कर रहा हूँ, यहाँ से डार्क, जहाँ से लाइट है वहाँ से ज़्यादा डार्क नहीं करना, ये वहाँ से ग्रे ज़रूर करना है। ये देखें मैं ये कर रहा हूँ, अभी मैंने रेज़र लिया तो मैं यहाँ से, ये देखें ये इसकी लाइटें निकल, ये लाइटें निकल, केयरफुल होके आराम आराम से जहाँ जहाँ बाल ऐसे जाते हैं उस आप इस तरह चलाते जाए, ऐसे चलाते जाए। ये जो डार्क होगा उसको दोबारा फिर डार्क कर ले। ये तो अगर ये चारकोल वाली या ये चारकोल पेंसिल मेरे को है इधर मेरे पास, तो मैं आपको बताता हूँ इधर थी नहीं चारकोल पेंसिल, चारकोल जो पेंसिल है इसी तरह, ये मोटी अभी नज़र नहीं आ रही। तो इसके साथ हम लगे रहेंगे, मेरे ख्याल में सारे दिन में आप बाल नहीं बना सकेंगे। तो जैसे मैं बताता हूँ आप 15 मिनट में बना लेंगे। ये देखें मुख्तसर सी चीज़ है, कोई ज़रूरत नहीं। ये ओवल्स लगाएं, लाइनें लगाएं, फिर इसको ग्राफ लगाने का तरीका बताऊँगा किस तरह ग्राफ लगते हैं। मेरे ख्याल में आप एक महीने में आप शुरू कर देंगे। और मैं जो कहता हूँ जैसे ऐसे स्टडी करें, इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह मेहनत का फल हर बंदे को देता है। ये तरीकाकार है ये। तो नाज़रीन आज का प्रोग्राम आपने देखा है, मैंने आपको सर्कल कैसे लगाते हैं, लाइनें कैसे लगाते हैं ये बताया। उसके बाद मैंने आंख ड्रा की है, चारकोल किस तरह यूज़ होता है, किस किस चीज़ से मटीरियल भी आपको बताया। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम इससे आगे हम बताएँगे, आप इस प्रोग्राम को देखते रहिएगा। जनाब बोलो आर्ट गैलरी से खालिद खैरी को इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह नेक्स्ट मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।